guys, welcome back to my YouTube channel. This is me Shruti Gaikwad. I hope you guys are doing really great. I'm also doing really great, guys. I know I've turned out after so long in front of you, but it's okay now. It's right time to come back. So yes, आज हम जा रहे हैं बाहर. अब देखना हम कहाँ जा रहे हैं पूरी फैमिली के साथ. So enjoy the entire video and stay tuned. Bye bye. और ये ओला आ गई हमें पिक करने और हम ओला में बैठ के निकल गए. तो यस हम पहुंच गए हमारी लोकेशन पे, पर गेस व्हाट, हम गलत लोकेशन पे पहुंचे हैं. ऑल थैंक्स गोज टू पापा भुट्टा. लेकिन ठीक है, जो भी है जैसा एंजॉय करते हैं देखते हैं. हम जा रहे थे कहीं और हम आ गए हैं कहीं और, पर ठीक है, लेट्स एंजॉय. सिर्फ इनकी वजह से हम गलत लोकेशन पे पहुंचे हैं. और अभी हमें भुट्टा खिला रहे हैं. देखो क्लाइमेट तो आप देख ही सकते हो कितना अच्छा हो रखा है. मज़ा आ जाता है ऐसे क्लाइमेट में. ये हमारा T3 का एयरपोर्ट. 2 रनवे बन चुका है अभी तक. कितना मज़ा आता है ना, कपल्स, वाटरफॉल. बट मैं फैमिली के साथ आई हूँ, मैं भूल गई. 바람이 불어온 그 밤에 꺼진했던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down, 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가버렸지. 깊은 맘 잠든 널내 안에 담아두고 있어. 언제까지 너 있어야 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말
फिर हम निकल जाएंगे अपनी घर की ओर। बट सुबह से अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ।